वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये न्यू क्लब स्पोर्ट की तरफ से देखे तैयार की गई थी। पहले की कंडीशन आप देखें और अभी की कंडीशन देखें, इसकी मोटर और इसका बेल्ट देखें और अंदर के जो रोलर के बेरिंग थे वो भी हम लोगों ने डाले। ये देखिए बिल्कुल ओके, बिल्कुल न्यू कंडीशन कर दी हम लोगों ने इसको बना के। कोई भी काम हो, स्विमिंग का हो, कॉस्ट्यूम वगैरह, हमारी दुकान क्लब स्पोर्ट की तरफ से सब कुछ मिलता है। और दिए गए नंबर पर आप रब्ता करें और जो नंबर स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा उसी पे आप रब्ता करें। जो भी मसला मसाइल है, स्विमिंग का हो, जो एक्सरसाइज मशीन का नई हो न्यू हो, काम हम सब ओके करते हैं। ठीक है, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।